कभी कभी मजाक कितना महंगा पड़ सकता है। चलिए दिखाता हूँ। ये बंदा यहाँ नहा रहा था, तभी इसका दोस्त वहाँ आता है और इसके पानी में पेट्रोल डाल देता है और आग लगा देता है। इस बंदे के मुंह पर साबुन लगा था, इसलिए इसे ये सब नहीं पता था। पर थोड़ी देर में इसके साथ जो हुआ वो देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। मगर वो देखने से पहले एक बाप ही है जो आपके सपनों को पूरा करने के लिए खुद के सपनों का गला घोंट लेता है। तो आज उस मेहनती बाप के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, और जिसके सीने में दिल नहीं पत्थर है वो कृपया वीडियो को आगे ना देखे। साथ ही साथ अपने प्यारे से पापा के लिए ये वाला इमोजी कमेंट जरूर कर देना। और दोस्तों, उस आग की गर्माहट इस बंदे को महसूस हो जाती है, इसलिए ये बच जाता है और उस तब का पानी अपने ऊपर नहीं डालता।